सो हे गाइस, दिस इज क्लियर यू वाचिंग टेक एंड मैथ। तो गाइस अगर आप भी एक पीसी बिल्ड करना चाहते हैं गाइस गेमिंग के लिए, गेमिंग के ऐप के शौक पूरे करने के लिए और साथ ही में थोड़ा बहुत वीडियो एडिटिंग करने के लिए, तो यार इस वीडियो को देखते रहिए। आज की इस वीडियो में आपको जो कि 25,000 रुपीज़ में मैं गेमिंग पीसी बिल्ड बताऊंगा गाइस। ये कोई भी एपीयू बेस्ड पीसी बिल्ड नहीं होगा, इसमें हम जो कि प्रॉपर सीपीयू और जीपीयू का यूज़ करेंगे, वो भी गाइस न्यू पार्ट्स का हम जो कि फुल्ली यूज़ करने वाले हैं। इस वाले पीसी में कोई भी हम यहाँ पे जो कि सेकेंड हैंड पार्ट्स वगैरह नहीं यूज़ करेंगे। तो वीडियो को देखते रहिए, बहुत ही कमाल की वीडियो होने ली है। और चैनल पे अगर आप नए चैनल जी की सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक करें मत जाना। चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सो इस वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, ये वाला बिल्ड जो कि है फुल्ली फ्यूचर प्रूफ होने वाला है। इस वाले बिल्ड में अगर आप जो कि इन फ्यूचर रैम वगैरह अपग्रेड करना चाहते हैं तो यार रैम भी अपग्रेड कर सकते हैं, और इवन आप जो कि ग्राफिक कार्ड वगैरह इसमें जो कि है चेंज कर सकते हैं, और प्रोसेसर भी अगर आप चाहते हैं तो यार प्रोसेसर भी इस वाले जो कि है पीसी में आप जो कि अपग्रेड कर सकते हैं। फुल ऑन जो कि है फ्यूचर प्रूफ ये वाला जो कि बिल्ड होने वाला है। तो यार प्रोसेसर के बारे में बात करूँ तो गाइस इस वाले पीसी बिल्ड में हमने जो कि इंटेल की तरफ से आने वाला इनका कोर i3 9100F जो कि प्रोसेसर का यूज़ किया गया। नो गाइस ये जो कि है 9 जनरेशन का कुछ प्रोसेसर देखने को मिलता है, जिसमें क्या कुछ 4 कोर्स एंड 4 थ्रेड्स देखने को मिलते हैं। साथ ही में इसमें कुछ 4.2 गीगाहर्ट्ज़ की जो कि है क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है, बूस्ट क्लॉक फ्रीक्वेंसी। और इसमें आपको जो कि है 65 वाट की जो कि TDP देखने को मिलती है। साथ ही में ये जो कि LGA 1151 सॉकेट पे बेस रखा जो कि प्रोसेसर देखने को मिलता है। नो यार ये जो कि बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है गाइस, बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर है। जिस बजट पे आप जो कि पीसी बिल्ड कर रहे हैं गाइस, फुल ऑन पैसा वसूल जो कि वाला प्रोसेसर है गाइस। इस वाले प्रोसेसर पे आप जो कि आराम से 1080p लेवल की जो कि है गेमिंग कर सकते हैं, अगर आप इसके साथ जो कि अच्छा जो कि है GPU पेयर करते हैं तो। नो यार प्राइस के बारे में बात करूँ तो गाइस 8750 रुपीज़ में आपको जो कि वाला प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। प्राइजेस थोड़े बहुत जो कि ज़्यादा कम होते रहते हैं गाइस, देख के आप जो कि परचेस कर लेना। लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी गाइस, आप जाके जो कि इस वाले प्रोसेसर को परचेस कर सकते हैं। मदरबोर्ड के बारे में बात करूँ तो गाइस इस वाले पीसी में जो कि MSI की तरफ से आने वाला H310 Ampero VDH प्लस जो कि मदरबोर्ड का यूज़ किया गाइस। नो गाइस ये जो कि LGA 1151 सॉकेट पे बेस्ड मदरबोर्ड देखने को मिलता है। इसमें आपको जो कि ये 2 रैम स्लॉट देखने को मिलते हैं DDR4 वाले, और साथ ही में ये जो कि इंटेल के 8th और 9th जनरेशन के जो कि प्रोसेसर को सपोर्ट करता है। अगर आप जो कि इन फ्यूचर जो कि i5 वगैरह 8th जनरेशन या 9th जनरेशन का जो कि प्रोसेसर अगर आप अपग्रेड करना चाहते हो तो आप जो कि इस मदरबोर्ड पे आराम से जो कि अपग्रेड कर सकते हैं। कोई भी आपको जो कि दिक्कत वाली बात नहीं होगी अगर आप इन फ्यूचर जो कि अपग्रेडेशन का थॉट रखते हैं। तो प्राइस के बारे में बात करूँ तो गाइस 4740 रुपीज़ में मुझे वाला जो कि मदरबोर्ड देखने को मिलेगा। प्राइसेस ऊपर नीचे होते रहते हैं, देख के परचेज कर लेना। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी, आप देखने कि इस वाले मदरबोर्ड को परचेज कर सकते हैं। रैम के बारे में बात करूँ तो इस वाले पीसी में हमने जो कि टोटली 8 GB की सिंगल रैम मॉड्यूल का यूज़ किया है। अगर आपका बजट ज़्यादा है तो आप जो कि एक और 8 GB की रैम मॉड्यूल का यूज़ कर सकते हैं। इस वाले बिल्ड में जो कि HyperX की तरफ से आने वाली फ्यूरी 8 GB की जो कि रैम मॉड्यूल का यूज़ किया है, जो कि DDR4 वाली आपको जो कि रैम देखने को मिल जाती है। 2666 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक कुछ की रैम देखने को मिल जाती है। इंटेल के प्रोसेसर के लिए मोर इनफ ये जो कि फ्रीक्वेंसी है, क्लॉक फ्रीक्वेंसी है। तो यार 8 GB की रैम भी इनफ रहेगी। अगर आपकी जो कि रिक्वायरमेंट ज़्यादा है तो आप जो कि एक और रैम मॉड्यूल परचेस कर सकते हैं। 3220 रुपीज़ में आपको जो रैम देखने को मिल जाएगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी, आप जो कि रैम को परचेस कर सकते हैं। SSD के बारे में बात करूँ तो इस वाले पीसी में जो कि क्रूशर की तरफ से आने वाली BX500 SSD का यूज़ किया गया। यार ये जो कि 240 GB की आपको SSD देखने को मिल रही है। SATA SSD आपको देखने को मिल जाती है, जिसमें कि आप जो कि आपके ऑपरेटिंग सिस्टम को जो कि इंस्टॉल कर सकते हैं, जिससे कि आपकी पीसी की परफॉर्मेंस बढ़ जाएगी। और गाइस आपको जो कि पीसी नेक्स्ट लेवल जो कि परफॉर्म करने लगेगा अगर आप SSD का यूज़ करते हैं। तो प्राइस के बारे में बात करूँ तो 2600 रुपीज़ में आपको जो कि SSD देखने को मिल जाएगी। SSD का यूज़ करना मस्ट है। लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी गाइस, आप जो कि SSD को परचेस कर सकते हैं। नाउ गाइस हार्ड डिस्क के बारे में बात करूँ गाइस इस वाले पीसी में जो कि वेस्टर्न डिस्ट्रिक्ट की तरफ से 1 TB का जो कि हार्ड डिस्क का यूज़ किया है, जो कि 7400 RPM पे बेस्ड आपको जो कि हार्ड डिस्क देखने को मिलता है। 1 TB का हार्ड डिस्क मोर इनफ रहेगा। प्राइस के बारे में बात करूँ तो 3450 रुपीज़ में आपको जो कि हार्ड डिस्क देखने को मिलेगा। लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी, आप जाकर हार्ड डिस्क को भी परचेज कर सकते हैं। ग्राफिक कार्ड के बारे में बात करूँ तो इस वाले पीसी में जो कि Asus की तरफ से मतलब GeForce GT 710 जो कि ग्राफिक कार्ड का यूज़ किया है। नॉइज ये आपको जो कि 2 GB का ग्राफिक कार्ड देखने को मिलता है। इसमें आपको जो कि GDDR5 टाइप की जो कि मेमोरी देखने को मिल जाएगी, जो कि यार बहुत ही बढ़िया ग्राफिक कार्ड है। अगर आपको जो कि बजट कम है और आप जो कि एक GPU और CPU वाला जो कि पीसी बिल्ड करना चाहते हैं तो यार ये वाला भी ग्राफिक कार्ड ठीक ठाक से आएगा, आपको जो कि अच्छी खासी परफॉर्मेंस निकल के देगा। अगर मैं आपको जो कि गेमिंग की परफॉर्मेंस बताऊँ तो इस वाले ग्राफिक कार्ड पे आप जो कि
आराम से जो कि ये GTA 5 जैसे गेम में लो टू मीडियम सेटिंग्स में गाइस आप जो कि 30+ FPS आराम से निकाल लोगे गाइस। 30+ FPS हर एक गेम में आपको जो कि वाला ग्राफिक आराम से दिलवा देगा गाइस एट लो टू मीडियम सेटिंग्स। हाई सेटिंग्स में आप जो कि बिल्कुल भी एक्सपेक्ट मत करना गाइस। अच्छे ग्राफिक कार्ड हाई सेटिंग्स में गेम्स को चलाने में हार मान जाते हैं, तो यार हाई सेटिंग्स में जो कि है बिल्कुल भी एक्सपेक्ट मत करना। आप जो कि तगड़ी लेवल वाली गेमिंग कर सकते हैं इस वाले ग्राफिक कार्ड से। आप जो कि मिनिमम लो टू मीडियम सेटिंग में आप जो कि अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हैं। और वीडियो एडिटिंग आप जो कि 1080p लेवल की वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हैं। हालांकि जो कि थोड़ा बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस रहेगा वीडियो एडिटिंग में, बट स्टिल यार आपकी जो भी रिक्वायरमेंट रहेंगे वीडियो एडिटिंग और गेमिंग के रिगार्डिंग आपको जो कि ये वाला पीसी फुलफिल करवा देगा। ग्राफिक कार्ड की प्राइस के बारे में बात करूँ तो गाइस 3150 रुपीज़ में आपको जो कि ग्राफिक कार्ड देखने को मिल रहा है। बहुत ही बढ़िया आपको जो कि परफॉर्मेंस दिलवा देगा। सो गाइस अगर आप जो कि इन फ्यूचर कोई भी ग्राफिक कार्ड वगैरह जो कि अपग्रेड करने का थॉट रखते हैं तो आप जो कि RX 570 GTX 1650 सुपर जो कि ग्राफिक कार्ड वगैरह जो कि अपग्रेड कर सकते हैं। अगर आप जो कि इन फ्यूचर आपके पास जो कि पैसे वगैरह आते हैं तो तब आपको जो कि ये वाला पीसी नेक्स्ट लेवल परफॉर्मेंस जो कि निकाल के देगा गाइस। पावर सप्लाई यूनिट के बारे में बात करूँ तो गाइस इस वाले पीसी में जो कि है एंटे की तरफ से आने वाली VP450P+ जो कि पावर सप्लाई का यूज़ किया गाइस। नो यार ये जो कि 450 वाट की पावर सप्लाई है, नॉन मॉड्यूलर आपको जो पावर सप्लाई देखने को मिल रही है गाइस। अच्छी खासी पावर सप्लाई है और गाइस इस वाले बिल को रन करने के लिए मोर इनफ जो कि ये वाली पावर सप्लाई गाइस। प्राइस के बारे में बात करूँ तो गाइस 2600 रुपीज़ में आपको जो कि वाली पावर सप्लाई देखने को मिल जाएगी। लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, आप जो कि पावर सप्लाई को परचेज कर सकते हैं। कैमरे के बारे में बात करूँ तो गाइस इस वाले पीसी में जो कि है एंटी स्पोर्ट की तरफ से आने वाला IS211TG का जो कि कैमरे का यूज़ किया गाइस। ना ये आपको जो कि फुल ऑन गेमिंग लुक वाला जो कि कैमरा देखने को मिलता है। टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिलती है गाइस। POC शॉट देखने को मिलता है। साथ ही में आपको जो कि फ्रंट में थोड़ा बहुत मैश टाइप का डिजाइन देखने को मिलता है। RGB लाइट्स वगैरह सब कुछ इस वाले जो कि कैबिनेट में आपको जो कि देखने को मिलते हैं। बहुत ही बढ़िया कैबिनेट है गाइस, बहुत ही बढ़िया कैबिनेट है। अगर आपको कोई भी जो कि गेमिंग वाली कैबिनेट चाहिए तो यार आपको जो कि ये वाली कैबिनेट बढ़िया रहेगी आपके लिए। प्राइस के बारे में बात करूँ तो 3350 रुपीज़ में मुझे ये वाली कैबिनेट देखने को मिल जाएगी। लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, आप जाकर उसके कैबिनेट को भी परचेज कर सकते हैं। तो गाइस ये कुछ था हमारा 25,000 रुपीज़ का गेमिंग पीसी बिल गाइस। ना गाइस ये वाला पीसी आपको जो कि बढ़िया परफॉर्मेंस जो कि निकाल के देगा। आपके जो भी गेमिंग और वीडियो एडिटिंग की जो कि मिनिमम रिक्वायरमेंट थी सारे रिक्वायरमेंट्स आपको जो कि ये वाला पीसी फुलफिल करवा के देगा गाइस। बहुत ही बढ़िया बिल है गाइस। अगर आप जो कि इस वाले बिल को बनाना चाहते हैं तो यार सारे कंपोनेंट्स की लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जो कि कोई भी कंपोनेंट को जो कि परचेस कर सकते हैं। और गाइस वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पे नए चैनल जो कि सब्सक्राइब कर लेना जरूर से। और गाइस इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, मिलता हूँ उसकी नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, गुड बाय।